दोस्तों यहाँ पर इस बंदे ने अपने हाथ को सांप की तरह बना लिया होता है और ये बंदा दीवार की दूसरी साइड की तरफ लेटा होता है और उसने अपने हाथ को आगे की तरफ रख लिया होता है। इतनी देर में इस बंदे का दोस्त भी आ जाता है और वो उस हाथ को सांप समझ बैठता है, जिसको देखकर वो बहुत ज्यादा डर जाता है और उसके दोस्त के हाथ में जो कुछ भी आता है वो उसके फेंक के मारने लगता है, क्योंकि दोस्तों इसका दोस्त यहाँ पर बहुत ज्यादा डर गया होता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये बंदा अपने फ्रेंड के साथ में मजाक कर रहा होता है, क्योंकि दोस्तों इसके दोस्त ने एक बार इसके ऊपर भी प्रैंक किया होता है, इसलिए वो उसका बदला निकाल रहा होता है। और दोस्तों आगे जो होने वाला उसको देख कर तो आप लोग भी कभी हैरान रहे होगे, पर उसको देखने से पहले दोस्तों अगर आप लोग भी मेरी तरह इंडिया से हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। और दोस्तों एंड में ये बंदा सांप पकड़ने वाली स्टिक को लेता है और अपने फ्रेंड के हाथ को पकड़ लेता है और वो आगे जाकर जैसे ही अपने फ्रेंड को देखता है तो वो देखकर बहुत ज्यादा चौंक जाता है।